अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। थैंक यू जिसने भी मुझे लास्ट एमसीक्यू जो हमने किया था डिस्कस, उसमें बहुत अच्छा सा किसी ने कमेंट लिखा, थैंक यू सो मच। मैं बड़ा इंतज़ार करती हूँ और आप लोग पता नहीं एक्सप्रेसिव नहीं है या क्या है, कुछ लिखा करें आप, क्योंकि जहाँ से मैं ये न्यू इंग्लैंड जर्नल ऑफ मेडिसिन में से मैं लेती हूँ, माय गॉड कितने डॉक्टर्स ने ऐसे ऐसे उसमें चीज़ें लिखी होती हैं ना, मतलब ये कि उसको पढ़ के एक्सप्रेस जो किया होता है। लेकिन मुझे लगता है कि पता नहीं हम लोग इतने एक्सप्रेसिव नहीं होते। तो आप कुछ तो बताया करें ना कि आपको कुछ इससे फ़ायदा हुआ, क्या हुआ। एक लफ्ज़ ना लिखें, जुमला लिखें पूरा। ठीक है, थैंक यू। अच्छा, मैं ये 68 एमसीक्यू हो गया अब हमारा। तो वही न्यू इंग्लैंड जर्नल ऑफ मेडिसिन में से लिया है मैंने, लास्ट वीक का है ये। तारीख मैं भूल गई हूँ, देखती हूँ इसमें क्या लिखी हुई है। नवंबर 14, 2023। ठीक है, तो इसमें उन्होंने पूछा है A 64-year-old woman with hypertension, type 2 diabetes and obesity, BMI 54, ज़रा नोट करें, presents to discuss her newly diagnosed obesity hypoventilation syndrome, जिसे कहते हैं OHS, and obstructive sleep apnea, OSA. She initially presented 1 month ago with excessive daytime sleepiness, snoring, and witnessed nocturnal apnea. Her serum bicarbonate level at the time was elevated, and her partial pressure of carbon dioxide, यानी कि PaCO2, on daytime arterial blood gas measurement was 53 millimeter of mercury, reference 35 to 45, यानी कि बड़ी भी है. And in laboratory diagnostic polysomnograph revealed moderate OSA with the apnea-hypoapnea index of 21 events per hour. Normal is less than 5. The test revealed no central apnea but did show several episodes of desaturation overnight as low as 83% with a mean saturation of 89%. Continuous capnometry showed average and tidal carbon dioxide level of 52 millimeter of mercury. The patient does not use tobacco, consume alcohol or take any opioid or benzodiazepines. अब ना उन्होंने देखें सवाल क्या पूछा है, इन एडिशन टू एग्रेसिव इंटरवेंशन टू अचीव वेट लॉस, विच वन ऑफ द फॉलोइंग थेरेपीज इज़ मोस्ट अप्रोप्रिएट फॉर दिस पेशेंट. पहला ऑप्शन है मेडिकल थेरेपी विद मोडाफिनिल. दूसरा ऑप्शन है नॉक्टर्नल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर थेरेपी. सी है मेडिकल थेरेपी विद एसिटाजोलामाइड. डी है नॉक्टर्नल ऑक्सीजन वाया नेजल कैन्यूला. और ई है मेडिकल थेरेपी विद मिथाइल फेनिडेट. तो इसमें से आप कौन सा चूज़ करेंगे, कौन सा सही ऑप्शन है. तो एक दफ़ा फिर आप देख लें पीछे, उन्होंने 65 ईयर ओल्ड वुमेन बताई है, हाइपरटेंशन, टाइप 2 डायबिटीज़, ओबेसिटी है उसको, मतलब ये कि मॉर्बिडली ओबीज़ है वो, 54 BMI आ रहा है उसका, और अभी उसका डायग्नोज हुआ है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया और ओबेसिटी हाइपोवेंटिलेशन सिंड्रोम. पहले वो 1 महीने पहले जब आई थी तो बहुत ज़्यादा उसको स्लीपीनेस हो रही थी डे टाइम की, और खर्राटे भी वो लेती है, विटनेस किया है उसको कि नॉक्टर्नल एपनिया हो रहे होते हैं उसको. सीरम बाइकार्बोनेट लेवल बढ़ा हुआ है और PaCO2 बढ़ा हुआ है हाइपोवेंटिलेशन की वजह से. ठीक है, 53 पार्शल प्रेशर मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी, पार्शल प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड हुआ है. ठीक है, पॉलीसोमनोग्राफ मॉडरेट OSA दिखा रहे हैं, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कि उसमें हाइपोएपनिया इंडेक्स 21 इवेंट्स पर आवर है नॉक्टर्नल, यानी कि नाइट में. तो सेंट्रल एपनिया जो है ना, उन्होंने एक्सक्लूड कर दिया. सेंट्रल एपनिया मतलब ये कि कोई ओपोइड वो नहीं ले रही है, कोई बेंजोडाइजेपिन नहीं ले रही है. ठीक है, तो अब इसमें आपने सही ऑप्शन क्या है इसका. अब मेडिकल थेरेपी फिर विद मोडाफिनिल, ये कब देते हैं आप. अच्छा, इसमें देखें कि मतलब अगर
ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया एक्सक्लूड कर लें आप, तो फिर अगर डे टाइम स्लीपीनेस हो रही हो तो फिर आप ये दे सकते हैं मोडाफिनल, ठीक है। अब जब वो आ रहे हैं तो अप्रोप्रिएट तो नहीं है ना ये इसके लिए, ठीक है। एसिटाजोलामाइड जो है वो रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट होता है एसिटाजोलामाइड, तो ओबेसिटी हाइपोवेंटिलेशन सिंड्रोम के लिए वो फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट नहीं है, वो उनके लिए है कि जिसको आपने ट्रीट करने की कोशिश की, जो फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट है उससे नहीं हुआ, तो फिर आप ये दे सकते हैं, ठीक है। फिर है मिथाइलफेनिडेट, उसको जो है ना अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर में इस्तेमाल किया जाता है और नार्कोलेप्सी में। तो डे टाइम ड्राउजीनेस अगर हो रही हो तो फिर यूज़ करते हैं, वरना तो नहीं। तो इसका सही ऑप्शन है क्या सबको आपको पता ही होगा कि कंटिन्यूस एयरवे पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, ठीक है। उससे क्या होगा, तो नॉक्टर्नल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर जो है ना वो आप देंगे। अब इसमें थोड़ा सा आपको ओबेसिटी हाइपोवेंटिलेशन सिंड्रोम के बारे में सही से पता होना चाहिए, और ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया जो होने लगता है, मतलब इस गलत फहमी में नहीं रहना चाहिए कि सिर्फ ओबेसिटी इंड्यूस्ड ही हाइपोवेंटिलेशन हो सकती है। दूसरी वजह भी है ओबेसिटी के अलावा, मतलब ज़रूरी नहीं है कि ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया सिर्फ ओबीस पर्सन को हो रहा हो, ठीक है। बाज़ लोगों में क्या होता है कि अच्छा ये मोर कॉमन मैन में होता है, एंड्रॉयड पैटर्न है इसका, मोर मैन में होता है और वुमेन में इसलिए कम होता है, प्री मीनोपॉजल वुमेन में इसलिए कम होता है उसका इंसिडेंस, के जो फीमेल सेक्स हार्मोन होते हैं वो स्टिमुलेट करते हैं वेंटिलेशन को और वो उसको प्रोटेक्ट करते हैं फिर। लेकिन पोस्ट मीनोपॉजल वुमेन में जो है ना फिर इंसिडेंस बराबर हो जाता है मैन वुमेन का, क्योंकि वो प्रोटेक्टिव इफेक्ट ऑफ एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो मैन में ज़्यादा कॉमन है, जेनेटिक बेसिस हो सकती है, फैमिली हिस्ट्री हो सकती है, ओबेसिटी और क्या है, ठीक है। उसके अलावा अगर ओबेसिटी नहीं भी है तो जो फेरेंजियल मसल हैं उनकी हाइपरट्रॉफी या फैट डिपॉजिशन उसमें हुआ है, या यूव्यूला जो है वो बहुत बल्की है, और जो सॉफ्ट पैलेट है वो बहुत हाइपरट्रॉफीड है, और क्या टंग जो है वो एनलार्ज हुई भी है। तो फिर ये होता है कि सोते हुए ना वो पीछे चली जाती है टंग, और क्योंकि फेरेंजियल मसल किसी बोन से प्रोटेक्टेड नहीं है तो वो कोलैप्स हो जाते हैं और एपनिया हो जाता है, ठीक है, सोते हुए। तो एपनिया जब होता है तो वो स्टिमुलेट करता है फिर मतलब ये कि ये रेस्पिरेटरी सेंटर को, तो फिर दोबारा जब उसकी स्टिमुलेशन से फेरेंजियल मसल एक्टिवेट होते हैं, यानी कि एक्शन पोटेंशियल जो है वो ट्रांसमिट होता है, तो फिर ना अवेकनिंग हो जाती है, ठीक है। तो बार बार अगर ये एपनिया हाइपो एपनिया की एपिसोड्स होंगी तो पेशेंट की स्लीप इतनी डिस्टर्ब हो जाती है कि वो पूरा दिन फिर सोता रहता है। मतलब पूरा दिन वो उस पर आपको हिस्ट्री ऐसे लेनी है कि पूरा दिन अगर कोई पेशेंट कहे कि मुझे नींद आती रहती है, बैठे बैठे बात करते करते वो सो जाता है, तो आप पहले उससे पूरा नींद का आप हिस्ट्री लें, यानी कि एडिक्वेट टाइम की वो नींद ले रहा है, उसके बावजूद डे टाइम स्लीपीनेस हो रही है, तो फिर आपका दिमाग जाएगा, फिर आप हिस्ट्री लेंगे स्नोरिंग की, स्नॉर्टिंग की, और मतलब विटनेस्ड एपनिया एपिसोड्स होते हैं, एकदम से सांस रुक जाता है, फिर उसके बाद खर्राटे शुरू हो जाते हैं, ये चीज़ हो रही होगी उसको। तो उसमें जो है एपनिया हाइपो एपनिया इंडेक्स एक देखा जाता है, यानी कि AHI उसको कहते हैं, एपनिया हाइपो एपनिया इंडेक्स। वो किस तरह कैलकुलेट करते हैं कि एपनिया नंबर ऑफ एपनिया और हाइपो एपनिया डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ आवर ऑफ स्लीप एट नाइट, तो इससे आप निकाल लेते हैं। तो उसमें फिर ना हम डिवाइड कर देते हैं कि माइल्ड है, अब नॉर्मल जो है ना लेस देन 5 होता है। एपनिया क्या है पहले आप ये समझ लें, एपनिया है सेसेशन ऑफ रेस्पिरेशन
फॉर 10 सेकेंड्स और मोर देन 10 सेकेंड्स। और जो हाइपोएपनिया है, इट इज़ 30% रिडक्शन इन द रेस्पिरेशन और वेंटिलेशन विच लास्ट फॉर 30 सेकेंड्स और मोर देन 30 सेकेंड्स, ठीक है। या फिर उसको आप ये कह सकते हैं हाइपोएपनिया को कि 3% से ज़्यादा सैचुरेशन कम हो जाए ऑक्सीजन की, तो वो हाइपोएपनिया है, ठीक है। तो एपनिया हाइपोएपनिया के एपिसोड्स 5 to 15 अगर हैं तो माइल्ड है, फिर 15 to 30 हैं तो मॉडरेट है, फिर 30 से ज़्यादा हैं, 50 तक पहुंच रहे हैं, तो फिर आप सोचें वो तो सीवियर ही होगा ना। तो अब ट्रीट क्या करेंगे, ट्रीट कैसे करेंगे? आपने सही से हिस्ट्री ले ली, एग्जामिनेशन कर लिया, अच्छा उससे पहले आप उसको डायग्नोज कैसे करेंगे? डायग्नोज में जो है ना वो पॉलीसोम्नोग्राफ किया जाता है, नॉकटर्नल, पूरा स्लीप पैटर्न, और फिर उसमें जो है आप एपनिया हाइपोएपनिया के एपिसोड्स देख लेते हैं कि माइल्ड है, मॉडरेट है या सीवियर है, ठीक है। और फिर ये जो नॉकटर्नल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर है ना, ये अगर टंग जो है वो पीछे चली जाती है या रीडिस्पोजिशन मैंडिबुलर लोअर जॉ की हुई भी है तो उसकी वजह से भी दब सकता है, या यूव्यूला बहुत बल्कि है जैसे मैंने बताया, या सॉफ्ट पैलेट हाइपरट्रॉफी हुआ है, तो वो इन सब चीज़ों को यानी कि बहुत नैरो कर देते हैं ना जो ओरोफेरिंग्स है उसको। तो इस वजह से एपनिया हाइपोएपनिया की एपिसोड्स होती रहती हैं। तो ये पॉजिटिव नॉकटर्नल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर जो है वो उसको खोल देता है, तो पेशेंट को ये एपिसोड्स नहीं होते, वो आराम से सोता है फिर, ठीक है। ये इसका ट्रीटमेंट है। लेकिन उससे पहले आपको अगर वेट बढ़ा हुआ है तो उसकी एग्रेसिव आपको वेट रिडक्शन वाली थेरेपी करनी पड़ेगी। पेशेंट को आपने ये कहना है कि वो सीधा ना सोए, क्योंकि सुपाइन पोजीशन में ज़्यादा टंग जो है वो पीछे की तरफ चली जाती है और इस तरह से ना पोजीशनल उसको एयर फ्लो ऑब्स्ट्रक्शन हो सकती है। तो वो ना करें, एक्टिव रहें और मतलब फ़िज़िकल एक्टिविटी अपनी जारी रखें। और इस थेरेपी से जो है फिर वो जब नहीं उठेंगे, ज़ाहिरी बात है रात में, तो उनकी नींद पूरी हो जाएगी सही से और वो डे टाइम स्लीपीनेस उनकी ख़त्म हो जाएगी। तो मतलब सिर्फ ये समझना कि ओबीज़ को ही हो सकता है तो ऐसा नहीं है, नॉन ओबीज़ लोगों को भी हो सकता है। अब अगर बहुत यानी पहला स्टेप तो ये हो गया वेट रिडक्शन करवाते हैं अगर पेशेंट ओबीज़ है, फिर दूसरा हो गया सुपाइन में ना सोए, एक्टिव रहे, एडिक्वेट हाइड्रेशन हो, ये सारी की चीज़ें हो गई। फिर आपने पॉजिटिव एयरवे प्रेशर नॉकटर्नल उसको एडवाइस कर दिया, तो वो नेज़ल या फेशियल मास्क से जो ले रहे होते हैं उसकी जो डिवाइस होती है, या फिर अब कुछ ऐसी पैलेटल डिवाइसेस भी आती हैं जो इससे पहले आप इस्तेमाल कर सकते हैं अगर माइल्ड हो। माइल्ड अगर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है तो वो किस तरह की डिवाइस होती है कि यानी कि सर्जिकली प्लेस कर देते हैं उसको पैलेट में, तो वो जो है ना फिर वो ओरो फेरेंस थोड़ा जो ऑब्स्ट्रक्शन है वो ख़त्म हो जाती है उससे, ठीक है। लेकिन सही ट्रीटमेंट वैसे उसका नॉकटर्नल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर ही है। अगर वो काम ना करे, मतलब माइल्ड में आप कर सकते हैं। फिर अब एक और क्या कर सकते हैं, हाँ, और यूव्यूलो पैलेटो फेरिंगोप्लास्टी, उसमें ये होता है कि सर्जिकल रिजेक्शन ऑफ बल्कि यूव्यूला और साइड ऑफ सॉफ्ट पैलेट, ये सारी चीज़ें निकालते हैं अगर बहुत ज़्यादा हाइपरट्रॉफी है। फिर एक अभी लेटेस्ट ट्रीटमेंट आया है कि यूनिलैटरल हाइपोग्लॉसल नर्व की स्टिमुलेशन, वो कोई चीज़ इंसर्ट कर देते हैं जिससे वो स्टिमुलेट होती रहती है, उसकी वजह से जो है ना फेरेंजियल मसल मुस्तकिल यानी कि उनमें अगर वो कोलैप्स हो भी जाए तो ना उनमें एक्शन पोटेंशियल जाता रहता है ना, तो फिर वो वापस उसको ओरोफेरिंग्स को खोल देते हैं। तो ये बिल्कुल लेटेस्ट ट्रीटमेंट है, अभी वो देख ही रहे हैं कि मतलब इससे फ़ायदा कुछ देखा गया है कि हो रहा है ठीक है। तो ये न्यू इंग्लैंड जर्नल ऑफ मेडिसिन में लिखा हुआ था, तो मैंने कहा ये अच्छा है क्योंकि आ भी सकता है आपका ये केस, तो
अगर ओबीस कोई आपके पास पेशेंट आ गया लॉन्ग केस में, कुछ भी हो सकता है ना उसको, तो फिर क्योंकि अक्सर जो एग्जामिनर्स हैं ना, फिर वो डिफरेंशियल डायग्नोसिस आपसे पूछ लेते हैं। तो डिफरेंशियल डायग्नोसिस अगर 2-3 आपने बनाई हैं तो उसी के ऊपर वाइवा हो सकता है आपका। ज़रूरी नहीं है कि कोई एक ही डायग्नोसिस पे जो है वो आपका वाइवा हो रहा हो। लॉन्ग केस की बात कर रही हूँ मैं। तो 2-3 चीज़ें फिर आपको डिफरेंशियल डायग्नोसिस ज़रूर सही से करनी चाहिए, ठीक है। तो आई थिंक आज के लिए इतना काफ़ी है। अब मेरी प्लीज़ आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर जो है ना मुझे कमेंट कीजिएगा, ठीक है। आप लिखें तो सही ना कि मतलब आपको कुछ इंटरेस्ट पैदा हो रहा है जो मैं ये बता रही हूँ आपको, और मैं करती रहूँ, या मुझे लिखें कि भाई इस टॉपिक पे आप कर लीजिए, ताकि मुझे पता चले कि कोई स्टिमुलेशन भी आपको मिल रही है या नहीं, कोई इंटरेस्ट पैदा हो रहा है या नहीं, ठीक है। ज़रूर बताइएगा मुझे। थैंक यू सो मच। ओके, खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़।